सीनियर सिटीजन को रेल किराए में मिलेगी छूट। रेल मंत्री ने बताया क्या होगा नया नियम। रेल मंत्री ने पिछले दिनों राज्यसभा में बताया कि भारतीय रेलवे ने 2019-20 में यात्री टिकटों पर 59,837 करोड़ रुपए की सब्सिडी दी। रेल मंत्री से एक लिखित प्रश्न के माध्यम से रियायत पर सरकार की स्थिति के बारे में पूछा गया था। रेलवे मंत्रालय की तरफ से संसदीय समिति की अपील पर विचार किया जाता है तो सीनियर सिटीजन के लिए फिर से छूट बहाल हो सकती है। हालांकि दिसंबर 2022 में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने साफ किया था कि टिकट किराए में मिलने वाली छूट फिलहाल बहाल नहीं की जा सकती। उन्होंने इसके पीछे का कारण बताते हुए कहा था कि रेलवे की पेंशन और वेतन बिल काफी ज्यादा है।